गाइस, आइए मृदु। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दी और खांसी के लिए देसी काढ़ा। उसके लिए लिया है मैंने 1 कप पानी, ये है काली मिर्च, तुलसी पत्ती, अजवाइन, हल्दी, गुड़, चाय पत्ती और 2 लौंग। मैंने लौंग और काली मिर्च को दरदरा पीस लिया है। गैस ऑन कर दी है, इस पे गंजी रख दी है और 1 कप पानी इसमें डाल दूँगी। ये सारी चीज़ें, ये पानी बॉईल हो चुका है, इसमें डाल दूँगी। अब ये बॉईल होने दूँगी। इसको तब तक बॉईल होने देना तब तक ये आधा मग्घा ना बचे, 1 मग्गे का आधा मग्घा। तो मैं इसको छन्नी से छना लेती हूँ। तो ये रेडी है हमारा देसी काढ़ा। तो गाइस, ये रेडी है सर्दी और खांसी के लिए होममेड काढ़ा, देसी घरेलू, देख सकते हैं आप। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।